हेलो एवरीवन। हमारे एक व्यूअर मनीष सोनी ने बताया कि जब वो अपनी बाइक में क्लच को फास्ट रिलीज करते हैं तो नीचे से कुछ नॉइज़ क्रिएट होती है। देखिए, इनमें से कुछ रीज़न हो सकते हैं। हो सकता है आपका क्लच केबल बहुत लूज सेट किया गया हो। आप हमेशा श्योर कीजिए कि क्लच लीवर में 10 to 20 mm का फ्री प्ले होना चाहिए। इसकी पूरी इन्फॉर्मेशन आपको एक्सट्रीम 160R के मैनुअल बुक में पेज नंबर 42 में मिल जाएगा। दूसरा रीज़न ये हो सकता है कि आपकी क्लच रिलीज बियरिंग ख़राब हो। ये वही यूनिट है जो क्लच को इंगेज और डिसंगेज करता है, जो 150 to 200 रुपीज़ में मिल जाएगा। मैंने हीरो एक्सट्रीम 160R के मैकेनिक से बात की। उन्होंने बताया कि हो सकता है कि किसी मैकेनिक ने क्लच प्लेट में कोई बोल्ट लूज छोड़ दी होगी सर्विसिंग के टाइम पे। इससे भी काफ़ी नॉइज़ क्रिएट होती है। तो प्लीज़ आप सर्विस सेंटर में जाएं और इसको जल्दी से जल्दी ठीक कराएं, नहीं तो ये आपकी चेन प्लेट को पूरी तरीके से ख़राब भी कर सकता है।